नमस्कार आपण देखुछंती प्रधान न्यूज ओडिशा मु आपणक सह अछि आसंतु जानिबा आजिर ओडिशार सबुठारु बड़ पाणीपाग अपडेट राज्यवासी पई बड़ पाणीपाग सूचना। आज्ञा आपण देखुछंती प्रधान न्यूज ओडिशा ए चैनल रे आपनको ओडिशा एवं देश विदेशर समस्त सत्य खबर बराबर मिल जाए सेति ए चैनल को आपण माने प्रथमे सब्सक्राइब कर रखंतु। चलंतु वीडियो को आगो को बढ़ाइबा एवं भल पाइबा स्वरूप वीडियो को लाइक मध्ये कर दियंतु। भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी अनुसार बंगोपसागर अंचल में सक्रिय मौसुमी प्रभाव जो आसंता 24 रु 48 घंटा मध्य ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षार परिमाण बढ़िबार संभावना रही। केत स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे विशेषकर बौद्ध रायगड़ा गजपति और गंजाम जिला रेड वार्निंग जारी कर कटक खोर्धा केन्द्रापड़ा भद्रक जगतसिंहपुर केन्दुझर और मयूरभंज समेत अनेक जिला में वज्रपात सह वर्षा सतर्कता जारी होईछि। आज दिन सारा राज्यर बहु स्थान में मध्यम धरणर वर्षा होई वर्षा चाष लाभदायक होता बेले तलिया अंचल में जल जमीबार संभावना बढ़ी। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार वर्षा सह 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बही पारे। केतक स्थान में वज्रपातर आशंका थिबारु खोला पड़िया गछ तले किंबा विद्युत खुंट निकट में न रहिबाकु परामर्श दिया जाइछि। चाषी भाई मानक पई एही वर्षा खरीफ चाष में सहायक हेबो। तेज जो अंचल में अति प्रबल वर्षार संभावना रही सेठारे जमीरु अतिरिक्त पानी बाहर करने व्यवस्था करने उचित। सहरांचल में यातायात उपर वर्षार प्रभाव पड़ पारे विशेषकर निम्नांचल में पानी जमीबा रास्ता पिछेड़ी हेबा एवं दृश्यमानता कमिजार संभावना थिबारु यानवाहन चलाचल बेले सतर्क रहिबाकु अनुरोध करा जायछि। शेष में पुणी थे मुख्य खबर ओडिशा रे मौसुमी वर्षा पुणी सक्रिय अनेक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना केतक जिला रेड केतक येलो केतक ऑरेंज सतर्कता वज्रपात और जल जमीबा आशंका थिबारु सतर्क रुहंतु एवं पाणीपाग विभाग निर्देश पालन करंतु। एतिकी थिला आजिर पाणीपाग विशेष एभली सत्य द्रुत और निर्भरयोग्य खबर पर देखुथांतु प्रधान न्यूज ओडिशा। जदि आपण वीडियो को एजाई देखछन्ती वीडियो को लाइक करी याकु शेयर निश्चित भाव करंतु। आमे देखाबा अन्य एक न्यूज अपडेट सहित रहुछि। नमस्कार, जय जगन्नाथ, जय हिंद।